वालेकुम। तो कैसे हैं आप? ये देखें, ये हमारा सब बेस का रोड है और ये हमारी सर्विस रोड बन रही है। ये ग्रेडर है, ये रूलर है। वो जो चाचू हैं वो जा रहे हैं सामने, वो शिफ्ट लेने जा रहे हैं। ये एक्सीवेटर है, ये सर्वेयर भाई हैं और ये हमारे साथ। और ये हम ग्रेड कर रहे हैं, पैक ग्रेड कर रहे हैं। ये देखें, ये हमारा पैक लगा हुआ है, ये देख सकते हैं। और ये फिलिंग हो रही है पैक की। और ये देखें, ये पैक रहा। ये फाइनली जो है ग्रेड हो जाती है रीच, और ये पैक भी फिलिंग हो जाती है और फाइनल सफाई लगेगी। आगे देखें मज़ीद वीडियो, और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। ओके, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना। Forget